हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, जैसे कि हम फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं। ओपन करने के बाद में दोस्तों हम किसी भी स्टोरी को देख रहे हैं तो दोस्तों साउंड प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पर आवाज़ नहीं आ पा रही है। दोस्तों ये देख पा रहे होंगे आप, इनमें सब में सॉन्ग्स हैं पर ये आवाज़ नहीं आ पा रही। इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, जैसे कि मैं किसी की भी स्टोरी देख के बता सकता हूँ आपको। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर साउंड की आवाज़ नहीं आ पा रही है, तो इस साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें आज की वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि हमारे व्हाट्सअप फेसबुक एप्लीकेशन पे हम किसी की स्टोरी देख रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आवाज़ नहीं आ पा रही साउंड की, तो सबसे पहले थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर ये ऑडियो डिप्रेशन ये आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ देयर एन ऑडियो डिप्रेशन अवेलेबल फॉर दिस वीडियो, ये आपको बता रहा है। तो आपको करना क्या है, एक बार आपकी हेडफोन अपने पिन में लगा के एक बार हटाना है। उस प्रकार से भी आपको प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों, एक बार लगा के निकालना है। इस प्रकार से कई बार क्या होता है कि हम सॉन्ग सुन रहे हैं और वीडियो एयरपोर्ट वो जो पिन होती है हम लगाते हैं अपने इसमें कनेक्शन में, तो वो क्या होता है कि यहाँ से डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसको एक बार लगा के हटाना है, आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। और एक तरीका और है दोस्तों, यहाँ से हम बैक होएंगे। बैक होने के बाद में करना क्या है, सिंपली अपन को चलना है अपनी मोबाइल की सेटिंग पे। जैसे मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद में आपको दोस्तों यहाँ पर ऐप्स में चले जाना है। ऐप्स में जाने के बाद दोस्तों ऐप मैनेजमेंट में जाएंगे और यहाँ पर आपको चले जाना है फेसबुक एप्लीकेशन में। जैसे फेसबुक पे क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर परमिशन को अलाउ रखना है सभी को, कैमरा वगैरह को। और इतना करने के बाद दोस्तों स्टोरेज में जाके क्लियर कैच कर लेना है और इतना करने के बाद आपको स्टॉप कर देते हैं और नोटिफिकेशन में जाके यहाँ से इसका साउंड देख लेना है। साउंड देखने के बाद में दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली एक बार बैक जाके आपको देखना है। सिंपली आपको बैक चले जाना है और ट्राई अगेन करना है आपको फेसबुक पे जाके। फेसबुक पे जैसे चले जाओगे और आपको अपना स्टोरी पे चले जाना है फेसबुक की पे और क्लिक करके देख लेना है। जैसे आप जाओगे यहाँ पर तो आपको देखने के लिए की है दोस्तों, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। आप देख पा रहे होंगे किसी की स्टोरी, तो साउंड प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। इस प्रकार से आप अपना साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।